बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। मैं तेरी धुरा का बीज हूँ माँ, पल कर पौधा बन जाने दो। नहीं खोज कोई मुझ में ऐसा, मुझको दुनिया में आने दो। तेरे मातृत्व का सम्मान, मैं नहीं शगल का कोई परिणाम। मेरी सांसें हक है तेरा, मुझसे ही तेरा अभिमान। गहन तरुबन छाया दूंगी, अंकुर को पल जाने दो। नहीं खोज कोई मुझ में ऐसा, मुझको दुनिया में आने दो। जंगल उपवन खलियानों में भिन्न सुहुत महकते हैं, स्वच्छंद परिंदों के नीड़ों में दोनों ही लिंग चहकते हैं। प्रकृति के समन्वय का उन्मूलन मत हो जाने दो। नहीं खुद कोई मुझ में ऐसा, मुझको दुनिया में आने दो। नन्हा कोमल दिलिये मेरा, देखो आज उदास है, हो जाएगा टुकड़े टुकड़े, कैंची उनके पास है। तेरी पीर भरोगी सब माँ, बस मुझको बच जाने दो। नहीं खोट कोई मुझ में ऐसा, मुझको दुनिया में आने दो। खूब पढ़ाना खूब लिखाना, नभ पर परचम फहरा दूंगी। देश सुरक्षा की खातिर मैं भी बंदूक उठा लूंगी। बेटों का हक दे दो माँ, कद मेरा भी बढ़ जाने दो। नहीं खोट कोई मुझ में ऐसा, मुझको दुनिया में आने दो। जब से घड़ी चालू थे माँ, तुझको ही लड़ना होगा। नारी कंटक के मूलों का उच्छेदन करना होगा। तेरे दूध पर हक मेरा भी दुनिया को समझाने दो। नहीं खोट कोई मुझ में ऐसा, मुझको दुनिया में आने दो। माँ मुझको दुनिया में आने दो। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है मजदूर नारी मजबूर माँ। खुरदुरी हथेलियाँ, फटी उंगलियाँ, हड्डियों से सटी त्वचा, 25 की उम्र में 50 के जैसी प्रौढ़ता, चेहरे पर लकीरें, 10-20 ईंटों से भरा तसला सर पर धोती, बीच बीच में दूर एक झाड़ी पर बंधे पुराने सिसड़े से बने झूले पर नजर डालती। न जाने उसका नन्हा कब भूख से बुलबुलाने लगे। सोचकर अपने भीगे ब्लाउज को अपनी फटी धोती के पल्लू से छुपाती चढ़ी जा रही है। हर पीढ़ी को अपनी किस्मत की कहानियां सुनाती जा रही है। तभी रोजदार आवाज आती है, ऐसे क्या मटक मटक कर जा रही हो, क्या मेले में जा रही हो, जल्दी करो। उसकी ओर बढ़ जाती है। उसकी धड़कनें खुद को सुनाई देने लगती है। दूर कहीं से आवाजें आ रही हैं, नारी को सशक्त बनाओ, नारी को सम्मान दिलाओ। मेरी अगली कविता का शीर्षक है तुम्हें फिर से आना होगा। ना जाने कब तुमने ये प्रेम के अवगुंठित बीज रोपित किए मेरे सुकोमल हृदय में। तुम्हें बावरी हो गई, तुम्हारी चाह में सांस लेने लगी। उस तिलकनी फिजा में रंग बिरंगे इंद्रधनुष आकार लेने लगे मेरी जगरत में। ए मेरे शिखर, तुम्हारी धवलता पावनता कब आकर्षित करने लगी कि मोहब्बत के नशे में चूर जंगली कटीली झाड़ियों से छिड़ती कटती मैं सुकोमल लतिका तुम्हारे बदन पर रेंगती हुई तुम्हारे शीर्ष तक जा पहुंची। तुमने भी तो बेझिझक बाहुपाश में बांध लिया था। एक बार भी नहीं पूछा कि मेरा मजहब क्या है। हर रूप में हर युग में तुम मुझे मिलते रहे। वो तुम्ही तो थे जब मैं नुकीले दंत वाले खुरदुरे पत्थरों से टकराती हुई कल कल करती हुई तुम में समा गई, विलीन हो गई। कहाँ मेरा अस्तित्व बचा था तब, किंतु प्रेम था तुमसे। तुमने तब भी मेरा मजहब कहाँ पूछा था। तुम्हारी चाहत में सारी रात कतरा कतरा जली। तुम भी तो मेरे पहलू में जान दे बैठे थे। हमारी इस कहानी ने लोगों के दिलों में प्रेम अंकुरित किया। वो वक्त भी तुम्हें याद होगा जब मैं तुम्हारे प्रेम में बावरी बन जोगन बनकर भटकती फिरती थी, गरल भी थी। तुम सब जानते थे खेल तुम्हारा ही तो रचाया हुआ था। तुमने ही तो इस माटी के बुत में इश्क का बीज अंकुरित किया था। कितनी खूबसूरत दुनिया थी, देश और नक्शे से दूर, प्रेम से भरपूर। पर आज कैसे बदल गया सब। कैसे तुम इस जहरीली आबोहवा में इश्क के फूल को कैसे बनते हुए देख रहे हो। कैसे एक देवी भोग्या बन गई, कैसे लोगों के दिलों में पूजा ने वासना का स्थान ले लिया। देखो ना कितने कांटे हुए हैं मेरे बदन में। तुमने एक बार भी नहीं सोचा इस माटी में अब कांटे ही उगेंगे या जहरीले फूल ही उगेंगे। इस जंगल में इस सुकोमल लतिका के अस्तित्व को बचाने, इसी इंद्रधनुष रंगों से इस धरा को सजाने तुम्हें फिर से अवतरित होना पड़ेगा। मैं प्रतीक्षित हूँ, तुम्हें फिर से आना होगा मेरे शिखर, तुम्हें फिर से आना होगा। मेरी अगली कविता का शीर्षक है मेरी बेटी मेरी कविता। धरती से नीले अंबर तक
बिना किसी व्यवधान इतलाती तितली की चंचल भरती रहे उड़ान, ना कोई सीमा ना कोई बंद, तो कितनी स्वच्छंद ए कविता। कभी करुण रस से अप्लावित भीगे आखर से बोझल, कभी डूब श्रृंगार झील में आती नक्शित तक झील, कभी गरलती विरह कपीती कभी नहीं मकरंद, तो कितनी स्वच्छंद कविता। कभी परों पर लगा बसंती रंग अबीर गुलाबी लाल, कहीं बिठाती दिए पंगती पहन हास परिहास की माल, जीती कभी रौद्र के पलछिन कभी धर्म के द्वंद, तो कितनी स्वच्छंद कविता। विभक्त अभद्य लोक पंक्ति तो तुम्हें शुचिलिज पंकजा, मूर्त अमूर्त वारी से थल तक फहराती अपनी भिजा, मेरी इन सांसों की नीता गजल तुम्ही लोचन, वो कितनी स्वच्छंद कविता, वो कितनी स्वच्छंद। मेरी अगली कविता का शीर्षक है नारी वो प्रीत की रीत सिखाए। जगत समाया जिस ग्रंथि में कण से कण को बांधती जाए, नारी वो प्रीत की रीत सिखाए। खिले प्रेम की रजनी गंधा कली मधुर को गीत सुनाए, व्योम मही का मलय से मिलकर दिक दिक में खुशबू फैलाए, नहीं के जब तक श्वास श्वास चंदन न बन जाए, नारी वो प्रीत की रीत सिखाए। चूल्हे की माटी यूं कहती संग आ तपे मिलकर, स्वर्णकार की उग भट्टी में रजत कनक सम मिलकर, बहती जब तक दहे पीठ कुंदन न बन जाए, नारी वो प्रीत की रीत सिखाए। आखिर से आखिर का मिलना गीत नया रच जाता है, माटी से बीजों का बंधन नव्य सृजन कर जाता है, बांधे ऐसी डोर दिए जो नंदनवन बन जाए, नारी वो प्रीत की रीत सिखाए। प्राची प्रति की अधो ऊर्ध्वा जलथल आग पवन का बंधन, भक्ति शक्ति प्रेम का उत्सर्ग सत्य सुरों का अद्भुत संगम, गाए मिलकर गीत वो जब तक वंदन ना बन जाए, नारी वो प्रीत की रीत सिखाए, नारी वो प्रीत की रीत सिखाए। मेरी अगली कविता है कह देना मैया से। गांव पहुँचने पर मैया पूछेगी मेरा हाल सखी, कह देना कि हद से बढ़कर है मेरी ससुराल सखी। मेरी चिड़ैया कितना उड़ती पूछे जब उन आंखों से, पलक न झपके उत्तर ढूंढे तब तू जाना टाल सकी, कह देना कि हद से बढ़कर है मेरी ससुराल सखी। पूछेगी मेरी बेला चमेली कितनी चढ़ी ऊंचाई पर, इस घर में कीड़ी ना कोई छोटी है दीवार सखी, कह देना पीहर से बढ़कर है मेरी ससुराल सखी। जब वो हंसी कितनी झटती मुस्तक मणिया मुखड़े से, समझाना मेरी झोली है सुख से माला माल सखी, कह देना पीहर से बढ़कर है मेरी ससुराल सखी। पूछेगी उसकी अखियों का कचरा अब कितना खिलता, दिखला देना मेरा उसको खोल के ये रूमाल सखी, कह देना पीहर से बढ़कर है मेरी ससुराल सखी। सुनके मेरी बातें अगर जो मैया का दिल भर आए, सुनके मेरी बातें अगर जो मैया का दिल भर आए, तुझे कसम है इस बहना की लेना तू संभाल सकी, कह देना पीहर से बढ़कर है मेरी ससुराल सखी, कह देना पीहर से बढ़कर है मेरी ससुराल सखी। अभी आपने राजेश कुमारी राज की काव्य पाठ किया, पर अब आपसे कभी चिंता की, तो तुम थोड़ा गौर करें। बात जब मोटापा कम करने की आती है तो सबसे पहले हम अपने आहार में कैलोरी की मात्रा कम करना शुरू कर देते हैं।